एक खौफनाक तोता गांव में आ गया। लोग उसे देखकर डर के मारे गलियां छोड़कर भागने लगे। एक बहादुर किसान आगे बढ़ा, तोते को पकड़कर एक पिंजरे में बंद कर दिया। तोता कैद में उदास और नाराज था, पर किसान फख्र से मुस्कुरा रहा था। कुछ दिन बाद एक बड़ा और ताकतूर कबूतर गांव में आया। उसने पिंजरा तोड़ा, तोते को आजाद किया और दोनों आसमान की तरफ उड़ गए। तोता खुश था, मगर आहिस्ता आहिस्ता रोने लगा, क्योंकि किसी ने वीडियो पर लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।